सो है गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आप सभी को स्वागत है मेरा चैनल पे। तो गाइस आज हम डालने वाले हैं रॉयल एनफील्ड पे ये मॉड्यूल का, देख सकते हो 5100। ये इंजन ऑयल हम डालने वाला है इस बाइक में, ठीक है। तो इस बाइक में मैंने पहले जो इंजन ऑयल डाला था वो तो रॉयल एनफील्ड का जेन्युइन इंजन ऑयल था, लिक्विड गन। तो उसके उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं आता है गाइस, ठीक है। उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं आता है उसमें, मतलब कि इंजन थोड़ा सा अगर हीट होता है तो टैपिंग नॉइस थोड़ा सा आता है। तो इस वजह से वो उतना अच्छा नहीं है इंजन ऑयल, मुझे इतना अच्छा नहीं लग रहा है। क्योंकि काफ़ी सारे लोगों ने यूट्यूब में कमेंट भी किया था, जो मोट्यूल या फिर दूसरा कोई ब्रांड का मोट्यूल सबसे बड़ा ज़्यादा बोल रहा था मोट्यूल के बारे में। मोट्यूल काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है। तो मोट्यूल डालने में इंजन का जो नॉइस है वो काफ़ी हद तक कम हो जाता है, तो और हीटिंग भी कम होता है बाइक में। तो मैं इसलिए मोट्यूल का ये 5100 15W50 ग्रेड जो है ये डालने वाली हूँ इस बाइक में, ठीक है। तो देखते हो इसके डालने में क्या होता है, उसके बाद थोड़ा सा नॉइस जाता है या फिर बाइक कितना स्मूथ होता है, सब कुछ मैं आप लोगों को बताऊंगा किस तरह से परफॉर्म करता है। ये जेन्युइन रिव्यू दूंगा आपको गाइस, ठीक है। और फिलहाल बाइक में चला है 2155 किलोमीटर चला हुआ है। तो बाइक बिल्कुल न्यू है, काफ़ी कम चला हुआ है, देख सकते हो। तो अभी हम सबसे पहले इसको हम खोलने वाले हैं समगट को, ठीक है। उसके बाद हम ड्रेन करने वाले हैं और जो इंजन ऑयल का लेवल है वो भी सही है, ठीक है। तो यहाँ पर 1.7 या फिर 1.9 तक आप डाल सकते हो, देखना पड़ेगा कितना डाल सकते हो। तो यहाँ पर है इंजन ऑयल, ये मॉडल का ओरिजिनल है। कुछ अराउंड 530 रुपीज़ मुझे मिला था ये ऑनलाइन में, ये दोनों मैंने ऑर्डर किया है। तो इसको हम यहाँ पर डालने वाले हैं और फिर दिखाएंगे किस तरह से डालना है, किस तरह से आपको नहीं डालना है, सब कुछ हम दिखाने वाले हैं इसी वीडियो में। तो बने रहिएगा। उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा, ताकि हमारा न्यू वीडियो आपके पास सबसे पहले आ जाए, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, यहाँ पर हमने इंजन ऑयल को ड्रेन कर रहे हैं, देख सकते हो। यहाँ पर नट जो है इंजन ऑयल ड्रेन नट, इसको हमने रिमूव कर दिया है। और यहाँ पर जो पहले वाला जो इंजन ऑयल है वो नीचे की तरफ ड्रेन हो चुका है कम्प्लीटली। अभी इसको हम लगा देने वाले हैं, क्लीन करके ड्रेन नट जो है इसको लगा देने वाले हैं, ठीक है। और गाइस, जब भी आप इंजन ऑयल को चेंज करेंगे उस टाइम क्या करेंगे, इस इंजन ऑयल का जो माने ऑयल फिल्टर है इसे आपको ज़रूर से चेंज करना पड़ेगा, ये वाला जो चीज़ है, ठीक है। इसका प्राइस ज़्यादा नहीं, 70 रुपीज़ से 80 रुपीज़ होगा, ठीक है। रॉयल एनफील्ड का ओरिजिनल डालना। और यहाँ पर मॉड्यूल 5100, जैसे कि आप लोगों को पता ही है, ये वाला इंजन ऑयल डालने वाला है। और इस साइड से इंजन ऑयल को आपको फिल करना है, ठीक है। और किस लेवल तक आपको फिल करना है वो आप लोगों को इस वीडियो में दिखेगा। अभी हम लोगों को दिखा देंगे। ये देख सकते हो ना, जो ऊपर की तरफ जो मार्क किया हुआ है, जो लाइन दिख रहा है, वहाँ तक आपको जाएगा। जो ऑलरेडी यहाँ पर मतलब कि निशान दिया हुआ है, इस तरफ इतना आपको डालना पड़ेगा। तो यहाँ पर थोड़ा सा और डालेगा, तो हम यहाँ पर और डाल रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पर देख सकते हो ये लेवल तक आ गया है। ऊपर तक जो दाग है ना गाइस, उस टाइप आपको उतना तक डालना है। नीचे का जो मार्क किया है उतना नहीं, ऊपर तक आपको डालना है। तो अभी हम बाइक को स्टार्ट करके आप लोगों को दिखाने वाले हैं। ये देखो बाइक हमारा स्टार्ट हो गया और साउंड देख सकते हो कितना स्मूथ है। आप साउंड को थोड़ा सा चेक कीजिए, ठीक है। साउंड काफ़ी अच्छा आ रहा है, देख सकते हो अभी। तो अभी तो हम राइड करेंगे, उसके बाद ही हम आप लोगों को दिखाएंगे किस तरह से साउंड आता है। सो गाइस, हमने इंजन ऑयल डाल दिया है, देख सकते हो लेवल इतना तक हमने डाल दिया है, 1.7 लीटर। तो नीचे तक सब कुछ हमारा कवर हो चुका है। तो फाइनली हमारा कंप्लीट हो गया है। और मैंने ऑलरेडी बाइक को यूज़ किया है 20 किलोमीटर। तो उस हिसाब से बेसिक्स में मैं बता रही हूँ। तो जो नॉइज़ है वो काफ़ी हद तक रिड्यूस हो चुका है बाइक पे। पहले जो नॉइज़ आता था उससे थोड़ा सा काफ़ी ज़्यादा कम हो गया है, और जो 20% नॉइज़ कम हो गया है। और बाइक पहले से काफ़ी ज़्यादा स्मूथ हो गया है, ये मैं बोल सकती हूँ। पहले से काफ़ी ज़्यादा स्मूथ हो गया है, गियर शिफ्टिंग वगैरह काफ़ी ज़्यादा स्मूथ हो गया है। जैसे कि जे सीरीज़ में तो जो नॉइज़ होता है इंजन हीट होने पर, वो तो आप लोगों को पता ही है, वो तो कभी जाएगा नहीं। लेकिन काफ़ी ज़्यादा स्मूथ हो गया है बाइक। इंजन ऑयल ओवरऑल काफ़ी अच्छा है, ठीक है। तो आप अगर चाहो तो इसको यूज़ कर सकते हो, काफ़ी अच्छा है इंजन ऑयल, मैं ये बोल सकती हूँ। और बाइक का साउंड आप सुन सकते हो, अभी देख सकते हो साउंड। तो काफ़ी अच्छे से इंजन ऑयल काम कर रहे हैं और काफ़ी अच्छा है। तो आई होप कि गाइज़ आपको ये वीडियो अच्छा लगा। वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करना, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं गाइज़ नेक्स्ट वीडियो पे।